नमस्कार मु श्याम सुंदर ह्यूमन राइट्स डिफेंडर आपण को स्वागत करुछि। आज धर्म को नहीं जो व्यवसायीकरण करा जाउछि एवं धर्म नाम रे जो किछि भक्त विशृंखलित आचरण करुछन्ति ता विषय सम्यक धारणा देवा। धर्म करिया पे मना नहीं, किंतु ये जो श्रावण मास सोमवार प्रत्येक सोमवार जल लगी करिया पाई बोलबम भक्त माने प्रभु शिवंक पाखरे जल लगी करिया को जाई थांती। जीवा समय मात्राधिक साउंड रो व्यवहार करथांती, नॉइज पॉल्यूशन होता है जहाद्वारा कि जनसाधारण अतिष्ठ हुअन्ति, किंतु केही किछि कहि पारंतिनी। जो सरकार गाइडलाइन रही शब्द प्रदूषण गाइडलाइन रही जहाँकि 60 डेसिबल भितर सीमित रहा आवश्यक, किंतु से माने मात्राधिक साउंड करी जीवा समय जाती। जीवा समय से माने निजर यह एक मनोरंजन एंटरटेनमेंट कहले मध्य भूल हेबो नहीं। सबु भक्त जे एंटरटेनमेंट कर ताहा कहवा मध्य ठीक नुह, किंतु किछि एहाकू एंटरटेनमेंट टाइप रो व्यवहार करुचंती। मात्राधिक साउंड बजई जनजीवन अस्तव्यस्त करुचंती। जीवा समय व्यतीत आसीबारे कोनोसी फेरिया समय कोनोसी आवश्यकता नहीं, साउंड कोनोसी आवश्यकता नहीं, गीतर कोनोसी आवश्यकता नहीं, किंतु से माने बजई जनजीवन को अस्तव्यस्त करथांती। साधारण रे असंतोष प्रकाश पाइछि, किंतु केही कहिबाकू ना, किंतु एथिप्रति सरकार दृष्टि दियंतु, पुलिस विभाग दृष्टि दउ। यह प्रत्येक वर्ष होई थाए, गत ए वर्ष मध्य देखिबा को मिलिछि। तेणु आशा कराउछि आसंता वर्ष यार पुनरावृत्ति जेमति न हुए। पुलिस प्रशासन यह प्रति ध्यान दियंतु, ये शब्द प्रदूषण को रोकंतु एवं जो निर्दिष्ट साउंड रोची ता सीमित शब्द भितर रहू, जहाँकि गाइडलाइन भितर सरकार शब्द प्रदूषण गाइडलाइन भितर रहू। एवं बोलबम भक्त माने मध्य शिवंक पाखु जल लगी करिया जातु। एथिरे आमर किछि द्विमत नहीं। प्रतिबंधक बा प्रतिरोध करिया पे आमे किछि चाहुनु, विरोध करिया पे चाहुनु, किंतु से माने करंतु, किंतु जहाँ लोकंक स्वार्थ रे बाधा सृष्टि करुछि सेति प्रति ध्यान दियंतु। धन्यवाद।